पकड़ो यार, पकड़ो पकड़ो पकड़ो। दोस्तों तो हम पहुंच चुके हैं शिवपुरी, जो कि ऋषिकेश से 15 किलोमीटर आगे हैं। आप यहां पर आकर कैंपिंग और राफ्टिंग का काफ़ी एंजॉय कर सकते हैं। यह जगह राफ्टिंग और कैंपिंग के लिए काफ़ी फेमस है। इसके अलावा आप यहां पे बंजी जंपिंग, पाइप फोक्स, हिल क्लाइंबिंग, अदर एक्टिविटीज़ भी कर सकते हैं। तो अब हम पहुंच चुके हैं राफ्टिंग करने के लिए। यहाँ से हमारी राफ्टिंग स्टार्ट होगी और ये राफ्टिंग जाएगी, हम जाएंगे ऋषिकेश तक। और अभी काफ़ी क्राउड है, काफ़ी लोग राफ्टिंग के लिए रेडी हैं और हम भी अभी निकलेंगे राफ्टिंग के लिए। काफ़ी एंजॉय आने वाला है इस ट्रिप का। सो कंटिन्यू। ओके, बोलेंगे बोलो गंगा मैया की। ओके, सब लोग रेडी हैं। मैं बोलूंगा हिप हिप, सारे करेंगे हुर्रे, ठीक है? हिप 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 हिप। ओके, सब रेडी। चलिए आगे देखेंगे सब लोग। रैपिड्स ने में रिटर्न टू सेंटर। रैपिड्स में देखो, ये नहीं कि आप लोग डर के पैडलिंग करो, खुल के। रैपिड्स के लिए ही हमारी इतनी पैडलिंग होती है, स्टिल वाटर में उतना जरूरत नहीं होता है, ठीक है? चलिए गो फॉरवर्ड नाउ। लंबा लंबा खींचो, सीधा बॉडी को झटका दो, बॉडी को लीन करो। गो फॉरवर्ड फास्ट। स्टॉप। खुल के बाहर बैठो। चलिए गो फॉरवर्ड। रिलैक्स। इतना टाइट पकड़ने की जरूरत नहीं, इतना टाइट पकड़ने की जरूरत नहीं। इतना नहीं डरते भाई जी, इतना सुनिए, मुंह में पानी भर गया था। कोई नहीं, आप एक रिकॉर्डिंग करना। चलो बन रही है रिकॉर्डिंग, तो ऊपर से करना, ठीक है? थोड़ी चलो। ये बंदा फाड़ो, इसमें तो स्विमिंग की जरूरत नहीं है, सब लोग फ्लोट करते हैं बस। ये तो 1.5 क्विंटल आदमी उठा देती पूरा। अच्छा, हाँ।
Forward fast. Fast forward fast. तेज मारो तेज. Forward fast. Forward fast. Okay, everybody get down. Forward, Madam, forward. चलिए रिकॉर्डिंग वाली. चलिए go forward. आगे मत जाओ. चलिए go forward. Forward fast, forward fast. Forward, forward. Forward मारो भैया, forward मारो. मारो मारो मारो. Go forward. Okay, stop. चलो go forward and fast. Fast मारो fast. तो हम पहुंच चुके हैं ऋषिकेश और हमने राफ्टिंग करना था, वो भी कर लिए कंप्लीट. काफ़ी एंजॉय आया, हमने रास्ते में काफ़ी एंजॉय किया. इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर किया है मैंने. तो हम चल पड़े हैं वापस शिवपुरी के लिए. ये हमारी गाड़ी है जो हमें शिवपुरी लेके जाएगी और हमारी जो राफ्टिंग अभी कंप्लीट हो चुकी है. और अब हम अपनी गाड़ी को पिक करेंगे शिवपुरी से और फिर आगे चलेंगे हरिद्वार से फिर दिल्ली के लिए वापस रवाना होंगे. Yeah.